बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम रियाज़ मोहम्मद है। हम मलाकन से आए तो तकान से। ये जो मेरा भाई है इसको तकरीबन 2 साल से ये तकलीफ़ है, कमर में दर्द है। बहुत से इलाज किया है, बहुत से डॉक्टरों के पास गया है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम कल से आए तो अभी भाई बोले कि तकरीबन 100% में ठीक हो गया हूँ इससे। तो मेरा तो ये मशवरा है कि जो लोग डॉक्टरों के पास जाते हैं तो उससे बेहतर है इधर आ जाए CPT में और अपना इलाज इधर से करवाएं।